क्या आपने कभी ऐसा जानवर देखा है जो खुद को जीवित बॉल बना लेता है? यह है आर्माडिलो, जंगल का छोटा टैंक। इसके शरीर पर कठोर कवच आर्मर होता है जो इसे दुश्मनों से बचाता है। खतरा देखते ही ये जानवर खुद को पूरी तरह घोल कर लेता है और शिकारी के दांत भी बेकार हो जाते हैं। आर्माडिलो की सूंघने की शक्ति इतनी तेज है कि ये जमीन के अंदर छिपे कीड़े और कीट भी खोज लेता है। एक और हैरानी की बात, ये जानवर अच्छा तैराक भी होता है और पानी में सांस रोककर चल सकता है। छोटा सा शरीर, लेकिन सुरक्षा का पूरा सिस्टम। यही है जंगल का लिविंग आर्मर, आर्मेडिलो।